और सूरज को एक जैसा समझ लिया। तुम्हें प्यार करना नहीं आता, तुम्हें तो सिर्फ बिकना आता है, बिकना। काश कि मैंने तुमसे प्यार न किया होता, मैंने तुम्हें खरीद लिया होता, तो कम से कम आज ये दिन देखने को नसीब न होता। शुक्र करो तुम पाप करने से बच गए। अगर उस वक्त तुमने मेरे जिस्म की गहराइयों को नाप लिया होता, तो इस वक्त मुझे अपनी माँ के रूप में देखकर तुम पागल हो गए होते। पागल तो मैं अब भी हो गया हूँ, मगर तुम्हें क्या? जाओ, जाकर मेरे बाप की दौलत पर ऐश करो और अपनी इस जवानी को कैश करो। आज के बाद मुझसे बात करने से पहले याद रखना, मैं तुम्हारी सगी न से ही सौतेली माँ जरूर हूँ। वो रोता रहा शिल्पा और मैं उसे समझाता रहा। उसकी आंसुओं में वो जलन थी जो नरक की आग को भी जला सकती थी। कमाल है विनोद, आज के जमाने में शंकर को जीवन साथी मिलना भी मुश्किल हो गया है। जीवन साथी तो मिल सकता है, लेकिन उसे एक प्यार भरा दिल चाहिए। ठीक वैसा ही दिल शिल्पा जैसे तुम्हारे पास है, उसकी माँ के पास था। कोई बाप अपनी औलाद को इम्तिहान में पास होता देखकर खुश होता है, तो कोई अपनी औलाद को नौकरी मिलने पर खुश होता है, तो कोई उसकी शादी पर मेरा बाप मुझे इस नशे की हालत में देखकर बहुत खुश होगा, बहुत खुश होगा कि चलो अच्छा ही हुआ कि ये अपनी माँ का बेटा आज से अपने बाप का बेटा बन गया है। शंकर, मैं तेरा दर्द समझता हूं मेरे भाई, लेकिन किसी ने खूब कहा है कि आंसू आग के दहलीज पे ना आया करो, घर के हालात किसी को न सुनाया करो। लोग यहाँ मुट्ठियों में नमक लिए फिरते हैं, अपने जख्म किसी को न दिखाया करो। ये सब फिजूल बातें हैं विनोद, सब फिजूल बातें। मैं शराब पीऊंगा और मैं देखता हूँ मुझे पीने से कौन रोकता है। शंकर, गुनाहों की इस माँ को मुंह से मत लगाओ। शंकर, निकाल तेरे अंदर गई हुई शराब को बाहर निकाल। शंकर, उसे उल्टी करके बाहर निकाल, वरना तेरी माँ तुझे कभी माफ नहीं करेगी। अब न मुझे माँ के उपदेशों की जरूरत है और न ही तुम्हारी दी हुई शिक्षा की, क्योंकि तुम दोनों के दोनों मेरे लिए वो जलते हुए दिए हो जिन्होंने मेरी जिंदगी में सिवाय अंधेरे को और कुछ नहीं दिए। अब मुझे सिर्फ जरूरत है तो सिर्फ शराब की और शबाब की। शराब जो इस बदन में भड़की हुई आग को और भड़काती है, और शबाब जो पानी बनकर उसे बुझाएगी। आज आग और पानी का मिलन होके रहेगा। मैं भी अपने पाप की तरह किसी लड़की को खरीदूंगा और उसकी मार डालूंगा तुझे। अगर तूने अपनी गंगा जल जैसी पवित्र मां की आत्मा पर पाप का पानी छिड़कने की कोशिश करेगा तो मैं तुझे पाप की हर परछाइयों से दूर रखूंगा, चाहे उसके लिए मुझे तेरी जान ही क्यों ना लेनी पड़े। शंकर, तूने मुझे मारा, अपने दोस्त अपने गुरु को मारा? हाँ मारा। मेरी भीख में दी हुई जिंदगी जीकर, मेरे ही फेंके हुए टुकड़े खाकर तूने मुझ पर, शंकर पे हाथ उठाया। मैं तुझे मार डालता शंकर, लेकिन मैं जानता हूं यह थप्पड़ तूने नहीं मारा, यह थप्पड़ मुझे शराब ने मारा है, क्योंकि यह जहर बनकर तेरे खून में शामिल हो गई है। अब भी वक्त है मेरे भाई, समझ जा, समझ ले इस पाप को, वरना यह शराब एक दिन पाप की सरहद की आखिरी सीढ़ी तक तुझे ले जाकर बर्बाद कर देगी मेरे भाई। शंकर, अरे ये पाप और पुण्य कुछ नहीं होता, ये सब मन घड़त शब्द है जो धर्म के ठेकेदारों की खोपड़ी की मशीन में डाले हुए खोटे सिक्के हैं, खोटे सिक्के। कोई मुझे बताए कि आंखें होते हुए क्या मैं अंधा बनकर जीऊं? ये जुबान होते हुए क्या मैं गूंगा बनकर जीऊं? नहीं, भगवान ने जो भी मुझे बदल में हिस्से दिए हैं, मैं उन सब का इस्तेमाल करूंगा और देखता हूं कि कौन मुझे रोकता है, कौन मुझे रोकता है, कौन मुझे रोकता है, कौन मुझे रोकता है, कौन मुझे रोकता है। माँ, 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 माँ,
अरे शंकर, उल्टी करके तुमने अपने सारे कपड़े खराब कर दिए। चलो बाथरूम में चल के इन्हें बदल डालो। उठो शंकर, चलो चलो उठो। माँ की याद आ रही है। बचपन में वो भी मुझे नहलाने से पहले इसी तरह मेरे कपड़े बदलती थी। मगर क्या? मगर नंगा ही नहलाती थी, वो तौलिया नहीं बांधती थी। आज अगर तुम्हारी माँ जिंदा होती तो वो भी मेरी तरह तुम्हारी कमर पर तौलिया जरूर लिपटाती, क्योंकि अब तुम बड़े हो चुके हो। कहाँ गई होगी? तुम भी मुझे उसी तरह साबुन लगा रही हो जिस तरह मेरी माँ लगाया करती थी। क्यों? क्या मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ? माँ? हाँ, तुम मेरी माँ हो। देखता हूँ। हमेशा। वाह, जिस बात का डर था आखिर वही हुआ ना। बाप के बाहों से निकलकर बेटे के बिस्तर तक आखिर पहुंची गई हो ना तुम। शट अप! माँ और बेटे के रिश्ते को गाली मत दीजिए। तो क्या ताली बजाऊं? तो क्या वाह वाह करूं? ये देखकर कि मेरा अपना जवान बेटा अपनी सौतेली जवान माँ को लेकर अपने बिस्तर में लेटा हुआ है। डैडी, आपने हमेशा पाप के कांटों से लोगों के कलेजे को छलनी किया है। मेरी माँ से जबरदस्ती शादी करके उसे जला जला कर मार डाला, और आज अगर मुझे दोबारा माँ मिली है तो हम पर पाप का इल्जाम लगा रहे हो। अरे तुमसे बड़ा बेशर्म तो आज तक नहीं देखा मैंने, जो अपने पाप पर पर्दा डालने के लिए अपनी लवर को, अपनी प्रेमिका को अपनी माँ बना रहा है। क्या तुम दोनों को आपस में प्यार नहीं था? क्या तुम दोनों ने आपस में शादी का फैसला नहीं किया था? क्या झूठ है? हाँ, ये सच है, मगर हमने सिर्फ प्यार किया था। ऐसे पापी बाप की तरह पाप नहीं किया था। मगर क्या आपको इनसे शादी करने से पहले ये पता था कि हम दोनों आपस में प्यार करते थे? मेरे आदमी से मुझे पल पल की खबर मिलती थी, मैं सब कुछ जानता था। बाप होकर आपने मेरी सारी खुशियां छीन ली, और कल जब मुझे जीने का सहारा मिला तो वो भी मुझसे छीन लिया। और जब मैं इन्हें मां मान चुका हूं तो आपने हम पर इल्जाम लगा दिया। मैं आपको जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मेरी माँ के कातिल, मेरी खुशियों को लुटेरे, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। शंकर, तुम्हारे बाप है, मेरे सुहाग है, मुझे इतनी जल्दी विधवा मत बनाओ। तुम्हारी माँ की कसम। नहीं, मैं तुझे नहीं मार सकता, क्योंकि मेरी माँ ने मुझे ऐसा बेटा नहीं बनाया जो अपने बाप को मार डाले। लेकिन तुझे नहीं मारा तो क्या हुआ? मैं अपने आप को तो सजा दे सकता हूँ ना, तेरा बेटा होने की। शंकर, शंकर, शंकर,
क्या देख रहे हैं? फोन करके एम्बुलेंस बुलाइए।